हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास एक सहाबी आ गए, फरमाया अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, मेरे महबूब की मुबारक ज़िंदगी को वाज़े फरमा दो, मेरे महबूब की मुबारक ज़िंदगी को खोल कर बयान करो कि मेरे महबूब की ज़िंदगी कैसी थी। अम्मा आयशा ने डायरेक्ट क्या सवाल कर लिया, कुरान नहीं पढ़ते। जब सहाबी ने पूछा कि मेरे महबूब की ज़िंदगी कैसी ज़िंदगी थी, मेरे महबूब के अखलाक कैसे अखलाक थे, मेरे महबूब का अपने रिश्तेदारों के साथ क्या सलूक था, मेरे महबूब का अपने पड़ोसियों के साथ क्या सलूक था, मेरे महबूब शान वाले नबी थे तो बाप भी थे, बाप होने की हैसियत से औलाद के साथ क्या सलूक था, शोहर होने की हैसियत से बीवियों के साथ क्या सलूक था। हमारे नबी के बारे में जब सहाबी ने पूछा, अम्मा ईशा ने डायरेक्ट यही सवाल कर लिया, कुरान नहीं पढ़ते। हालांकि उस ज़माने में तो कुरान करीम की आवाज़ से घर घर गूंजते थे। आज के ज़माने में गाने घरों से सुनने को मिलेंगे, लेकिन कुरान करीम की आवाज़ घरों से नहीं आती है।